अगर आपके पास इस तरह का सैमसंग का एसी है और जब वो एसी रन कर रहा है तो कुछ साउंड टाइप का आपको सुनाई दे रहा होगा, मतलब घरघराहट का बहुत ज़्यादा, जब भी इंडोर यूनिट का हवा का फ्लो आ रहा होगा बहुत ज़्यादा साउंड, जिससे आपको इरिटेट लग रहा होगा, तो भाई ये क्यों ये प्रॉब्लम होता है, इस चीज़ को आपको ध्यान से समझना है। ऊपर के साइड में आना है एसी का, तो एक फ़िल्टर लगा हुआ रहता है। फ़िल्टर इजी वे में आप निकाल सकते हैं, इस तरह से पकड़ना है, ऊपर साइड आप टानिएगा तो फ़िल्टर बहुत आसानी से निकल जाएगा। इसको निकालने के बाद आप लोगों को इसको क्लीन करना होगा, मतलब सफाई करना होगा। उसके बाद ये प्रॉब्लम बहुत इजी वे में आपका सॉल्व होने वाला है। आप इसको कपड़ा से भी साफ़ कर सकते हो, या फिर आप इसको धोना चाह रहे हो तो इजीली तरीके से धो करके भी साफ़ कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। ठीक है, साफ़ होने के बाद लगाना बस इजी वे में, इस तरह से आगे के साइड में लॉक को बैठाना है, उसके बाद सामने से पुश कर देना है। पुश करने के बाद बहुत अच्छे तरीके से फिट हो जाएगा। कभी भी साउंड का प्रॉब्लम होता है तो एक बार फ़िल्टर को ज़रूर से ज़रूर चेकआउट आप करें।